दोस्तों, बदलते मौसम में सर्दी जुकाम होना बहुत ही आम बात है। साल भर में बड़ों को 2 से 3 बार और बच्चों को 6 से 12 बार जुकाम की समस्या होना बहुत ही कॉमन है। इसके आम सिम्टम्स हैं खांसी, नाक बहना, गले की खराश, मसल्स में दर्द, सर में दर्द, थकान और भूख कम लगना। ऐसे कई घरेलू नुस्खे हैं जो सर्दी जुकाम से राहत दिलाने में आपकी मदद कर सकते हैं। तो चलिए आज हम आपको बताते हैं ऐसे ही कुछ असरदार घरेलू नुस्खों के बारे में। शहद खांसी के बेहतरीन इलाज में से एक है। गले की खराश और दर्द से राहत पाने के लिए नींबू के चाय में शहद मिलाकर पीना चाहिए। इसके अलावा 1 गिलास गर्म पानी में 2 चम्मच शहद और 1 चम्मच नींबू का रस डालकर पीने से भी काफी फायदा होता है। अदरक और तुलसी का काढ़ा। थोड़े से अदरक को 1 कप पानी के साथ उबालें और इसमें तुलसी की 10-12 पत्तियां डाल दें। इस मिश्रण को तब तक उबालें जब तक पानी आधा न रह जाए। इस काढ़े का सेवन रात में सोने से पहले करें और इसके बाद ठंडा पानी न पिए। यह सर्दी को जड़ से ठीक करने में काफी फायदेमंद है। सरसों का तेल और लहसुन। यदि आपकी नाक बंद होने के कारण आपको सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो ऐसे में सोने से पहले सरसों तेल में लहसुन की 2-3 कली को डालकर गर्म करें और अपनी छाती और पैरों के तलवे पर लगाकर मोजे पहनकर सो जाएं। इससे आपके शरीर को गर्मी पहुंचेगी जिससे आपका जुकाम ठीक हो जाएगा। हल्दी का दूध। रात को सोने से पहले हल्दी का दूध पीना सर्दी जुकाम में काफ़ी फायदेमंद होता है। इसे बनाने के लिए 1 कप दूध में आधा चम्मच हल्दी डालकर उबाल लें और उसे गरम गरम पी लें। आप चाहें तो इसमें सौंठ पाउडर और काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं, पर इस दूध को पीने के बाद इसके ऊपर ठंडा पानी ना पिएं। हर्बल चाय। सर्दी जुकाम को दूर भगाने का एक बहुत ही बेहतरीन तरीका है हर्बल चाय। इस चाय को बनाने के लिए हमें चाहिए 1 इंच अदरक का टुकड़ा, तुलसी के पत्ते 5 से 6, 2 इलायची, 4 लौंग तथा 4 काली मिर्च। इन सभी चीज़ों को आधा कप पानी में चाय पत्ती के साथ डालकर उबाल लें। फिर उसमें थोड़ा सा दूध डालकर चाय बना लें। अब इस चाय को गरम गरम पिए जिससे आपके गले में खराश तथा सूजन से राहत मिलेगी। आई होप आपको हमारी ये जानकारी ज़रूर पसंद आई होगी। ऐसे ही अच्छे वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।